तो हेलो भाई लोग, कैसे हैं आप सब लोग? आए तो पड़े होंगे। तो आज मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया ट्राईपॉड, तो आओ देखते हैं। मैं नहीं दिखाऊंगा। तो दोस्तों, ट्राईपॉड के साथ मिला हमें एक माइक और एक एलईडी लाइट। उसके साथ मिली वायर और मिले हमें रिमोट कंट्रोलर और फोन होल्डर।